एक तो लाते नहीं हो जल्दी यहाँ पे, मैं वीडियो कैसे बनाऊंगी, मेरा कैसे काम चलेगा कॉर्पोरेट वाला। तो फिर हम लोग को क्यों भगा रहे, चाय भी नहीं पिलाए। मैं गर्मी में चाय पीने का अलग ही मज़ा है, एक तो पसीना छूटा रहे ऊपर से चाय। चलो बैठ के पीलेंगे तो पापा को बुलाएंगे ना। नहीं, ये सब काम फर्जी काम नहीं करना है। वो देखिए मैं ऐसी 2 लड़कियां कुछ नहीं कर रही हैं, वो स्मार्ट वॉच लगा रही हैं। अब मुझे सोच